सब्सक्राइब कीजिए वुडवर्क ज़हीर खान चैनल को, बेल आइकन का बटन दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ज़हीर और आप देख रहे हैं वुडवर्क जेट के यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सीएनसी जाली कटिंग करानी है आपको कैसे कराते हैं, क्या प्राइस उसका पड़ता है। मैं पूरी डिटेल आपको फुल डिटेल में बताऊँगा आपको। आप पूरी वीडियो मेरी लास्ट तक देखना। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ कि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों, आप पूरी वीडियो में लास्ट तक देखना, आपसे यही रिक्वेस्ट है। शुरू कर। तो आप जो देख रहे हैं इसमें ये इस तरीके से कटिंग होती है ये मशीन से। ये इसकी जो मशीन की जो कीमत होती है, अब इसकी कीमत जो होती है 12-13 लाख रुपए की कीमत होती है इसकी। तो ये महंगी मशीन होती है। ये कंप्यूटर डिज़ाइन कटिंग होती है, सीएनसी कटिंग। तो इसमें आप इस तरीके से कटवा सकते हैं। आप देख सकते हैं मशीन ये काफ़ी बड़ी है। इसमें आपको जो साइज़, अगर बड़ा साइज़ भी कटवाना है आपको 8x4 का, तो वो भी किस पर कटेगा आराम से। जो आपकी पूरी सीट होती है वो कट जाता है। तो ये 8x4 का या आपको 10 फुट का या 10x5 का, जिस आपका जो साइज़ हो उस हिसाब से आप कटवा सकते हैं। जो आपको अपना साइज़ दोगे, यानी कि आपका जो साइज़, आपको अगर जैसे साइज़ 8x4 से बड़ा है तो उस तरीके की आपको एमडीएफ या प्लाई जो भी आपको बड़ी कटवानी तो उस तरीके का आप डिज़ाइन के लिए आपको अपना ही माल देना होगा। क्योंकि हमारे पास जो सीट मिलेगी वो 8x4 की मिलेगी आपको। तो ये जो कटिंग हो रही है ये आपकी 4x3 के बोर्ड में हो रही है। ये मंदिर का डिज़ाइन है। तो ये जो डिज़ाइन है ये डिज़ाइन यहाँ का नहीं है, ये यहाँ बनारस के लिए कटिंग हुई है। तो मेरे पास वहाँ का ऑर्डर आया था कि उन्होंने मेरे से रिक्वायरमेंट करी थी इसकी कि मैं मंदिर के डिज़ाइन की जाली कटिंग की। तो ये जो कटिंग है वहीं पे कट के गई थी, तो यानी जाएगी कटने के बाद। तो आप देख सकते हैं इसमें ये पूरा जो डिज़ाइन कट जाएगा। तो मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें कैसा डिज़ाइन कटा इसमें मंदिर का। तो आपको जैसा भी आपका मंदिर का डिज़ाइन कटवाना हो या आपको कहीं और लगाना हो या वॉल पे लगाना हो या आपको टीवी पैनल का डिज़ाइन कटवाना हो, इसमें एमडीएफ में जाली, या आप जैसा मर्जी डिज़ाइन कटवा सकते हैं। जैसे आपको सीलिंग में लगाना हो, सीलिंग में जाली कटिंग अगर आपको लगानी है, जैसे फोर सीलिंग करते हो तो उसमें लगानी है, तो उसके लिए भी ये कटिंग हो जाती है। यानी कि आप जहाँ का भी साइज़ आप बताओगे वहाँ पे के साइज़ के लिए हिसाब से ये कट जाएगी। जैसे आप साइज़ दोगे तो उसका जो प्राइस होता है, मार्केट प्राइस जो इसका जो आपको पड़ेगा, ये कितने रुपये फुट पड़ेगा। ये जैसे आप कटिंग करवाते हो 12 mm के एमडीएफ में, तो ये आपको पड़ेगा 150 रुपये फुट के हिसाब से। इसका जो रेट है 150 रुपये फुट के हिसाब से। आप इसमें जैसे आप डिज़ाइन आपका ज़्यादा, यानी कि आपके जैसे पीस ज़्यादा कटने, बड़े पीस हैं आपके, तो उसमें आपको सस्ता पड़ जाएगा, 20-30 रुपये फुट कम पड़ जाएगा। ये आपको जैसे आपको ज़्यादा कटिंग होनी है। अगर आपकी 1-2 पीस है, 1 पीस है तो आपको महंगा पड़ेगा, ज़्यादा पीस है तो आपको सस्ता पड़ेगा। तो जितना इसमें अगर डिज़ाइन बढ़ता चले जाएगा, ये तो जैसे बड़े बड़े पीस कट रहे हैं इसमें, तो अगर आपका ज़्यादा छोटा बारीक काम होगा तो उसमें आपका प्राइस बढ़ जाएगा। तो आप इसको मान के चलो 150 रुपये फुट, यानी कि 150 रुपये फुट में आपकी कटिंग हो जाती है एमडीएफ में। अगर आपको ये कटिंग WPVC बोर्ड पर करानी है तो उस पर भी हो जाती है आसानी से। अगर आपको इस पर लैमिनेट लगा के जब करवानी हो तो इस पर भी आपकी आसानी से यानी कि कटिंग हो जाती है। एमडीएफ के ऊपर आप लैमिनेट लगा के करवा सकते हैं। तो इस पर जो कटिंग होने के बाद ये जैसे अपना जहाँ पे ये लगेगा मंदिर पे, ये तो इस पर डीको पेंट करा सकते हैं या आप पीओ पेंट करा सकते हैं, इस पर ये पॉलिश करा सकते हैं। आपको जैसे आपको करवाना हो वैसे उस तरीके से करा सकते हैं। तो मैंने मंदिर में लगाया था, ये क्या कहते हैं, जाली कटिंग जो अपना डिज़ाइन है ये जो मैंने लगाया था, मैं उसका मंदिर का जो मैंने मंदिर बनाया था उसका आपको लिंक, उसका जो वीडियो का लिंक है वो मैं डिस्कशन वीडियो में आपके दे दूँगा। आप वहाँ से उसको देख सकते हैं। अगर आपको पसंद आया तो आप मुझे बता सकते हैं कि अगर आपको ज़रूरत है तो आप, अगर आपके पास टाइम नहीं है यानी कि इसको कटवाने का, तो आप मुझे बता सकते हैं, तो मैं इसको कटवा भी सकता हूँ, आप ऑर्डर दे सकते हैं। तो अगर आपको ज़रूरत है तो। और दोस्तों, ये जो आपको कटिंग करानी है ये आप वैसे करा भी सकते हैं, यानी कि मार्केट में आपको कहीं पे भी है जहाँ आप रहते हैं वहाँ पे ये आपको शॉप इसकी अगर है अवेलेबल वहाँ पे, तो आप वहाँ से करा सकते हैं अपने साइज़ के हिसाब से। तो ये मैंने जो 12 mm का साइज़ बताया तो आपको ये साइज़ पड़ेगा, जिसमें कि आपका ये कमर्शियल सिर्फ बोर्ड रहेगा।
तो मैं इसमें जो कमर्शियल बोर्ड का प्राइस बताया मैंने आपको, जैसे अपना ये MDF है दोनों तरफ से कुछ इसमें यानी कि प्लेन है ये, तो उसका मैंने प्राइस बताया आपको। अगर आपको लैमिनेट लगा कर बना तो वो अपनी लैमिनेट लगा के आपको पीस देना होगा। तो उस हिसाब से सनमाइका या एक्रिलिक की जो भी लगानी है आपको उस तरीके का आपको पीस अपना देना होगा। जैसे आपके कलर की सनमाइका लगा के, तो उसमें आपका प्राइस कम पड़ जाएगा, आपका 100 रुपये फुट के करीब पड़ जाएगा वो, जिसमें आप अपना मटेरियल लगा के देते हो। तो यानी कि आपका 100 रुपये फुट के हिसाब से या 70 जो भी है उसमें आपका देख लेंगे, जो भी रेट होगा मैं बता दूंगा आपको। उसी हिसाब से पीस के हिसाब से जो जितना बड़ा पीस होगा उस हिसाब से आपको मैं बता दूंगा। आप पूछ सकते हैं मेरे से, मैं डिस्कशन में मेरा आपको नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप मेरा नंबर देगा, कॉल भी कर सकते हैं मुझे। व्हाट्सअप नंबर भी यानी व्हाट्सअप कर सकते हैं, जैसा आपको अच्छा लगे वैसा पूछ सकते हैं। तो इस तरीके का ये डिज़ाइन है, इस तरीके से ये आपका डिज़ाइन कटेगा। ये अभी डिज़ाइन जैसा पूरा कट जाएगा तो मैं आपको दिखाऊँगा इसमें इसी वीडियो में, तो आप देखते रहना। यानी कि अगर आपको क्या मैं कुछ और रिक्वायरमेंट हो इसमें डिज़ाइन की या मोल्डिंग डिज़ाइन की या कैसी भी डिज़ाइन की आपको, तो उसके मैं आपको डिज़ाइन भी दिखा सकता हूँ आपको उसी तरीके का, या आप अपना मुझे डिज़ाइन भी दे सकते हैं कि आपको किस तरीके से आपको कटवाना है, कटिंग करानी है इसमें। तो ये CNC जाली कटिंग का आप मुझे डिज़ाइन भी दे सकते हैं, या आप अपना फ़ोटो कहीं से भी लेके आप दे सकते हैं, वैसी ही कटिंग हो जाएगी। जैसा भी आपको रिक्वायरमेंट हो, जैसा भी डिज़ाइन आपका होना चाहिए वैसी आपकी कटिंग हो जाएगी। इसमें कोई वो नहीं है कि नहीं होगी, आप अपना भी डिज़ाइन दे सकते हैं। नहीं तो मैं भी, अगर आप मेरे से डिज़ाइन लेते हो तो मैं भी डिज़ाइन दे सकता हूँ। तो इस तरीके से ये आपकी कटिंग हो जाएगी। ये अपना जो साइज़ है 4x3 का, जो मैंने बताया था आपको 4x3 का, तो इस तरीके से ये कटिंग हो गई। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये पूरी कटिंग हो चुकी है। इसको कील हटा के आप जो इसका पीस हटा के देख लेते हैं। तो इस तरीके की ये MDF कटिंग हो गई मंदिर की। तो देख सकते हैं अभी जब साइज हमने नाप लिया इसका, तो इस तरीके से ये आपकी कटिंग हो जाएगी। इसको हटा के मैं दिखाता हूँ, ये जैसे ये पीस हटेगा तो उसके बाद कीले निकालने के बाद हम दिखाते हैं इसको कि कटिंग कैसी हुई है। तो इस तरीके से आप करवा सकते हैं। तो ये जैसे अपना ये हट जाएंगे जो कटे हुए पीसेस में से, तो आपको डिज़ाइन समझ में भी आएगा और समझ में भी आएगा, अच्छा भी लगेगा आपको। इस तरीके से ये अपना हट जाते हैं पीस, जो अपने कटिंग के बीच की जो उसमें है पीसेस। इस तरीके से ये आपका डिज़ाइन तैयार हो गया। तो दोस्तों ये जो आपको दिख रहा है, आपको अगर वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने यार दोस्तों में सेंड भी करें वीडियो को, और बेल आइकन ज़रूर दबाएं कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो देख सकते हैं दोस्तों आप इस तरीके के डिज़ाइन है। तो फिर अगली वीडियो में हम फिर मिलते हैं, जब तक रखिए अपना ख्याल। थैंक यू फ्रेंड।